हेलो दोस्तों, आज हमें एक नया पार्सल मिला है। मुझे पता भी नहीं है इसमें क्या है। पार्सल तो ये वैसे नानू का है, लेकिन उसने मुझे अनबॉक्सिंग करने के लिए दिया है। तो देखते हैं इसके अंदर क्या है। थोड़ा बहुत इस बदतमीज ने फाड़ भी दिया है, तो मुझको वो मौका नहीं मिला कि मैं आपको फाड़ने वाली आवाज़ सुना सकती। चलो देखते हैं। तो ये बॉक्स है। ओफो, ये देखो, न्यू वॉच चाहिए। यो इसको फाड़ लो। ये मौके मिलते हैं मुझे, ऐसे ही मैं इतना अमीर हूँ, पैसे हैं बहुत। धोखा है क्या कुछ इसमें? ऐसे हंस रही है, मुझे लग रहा है कुछ धोखा हो सकता है।